अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे और खुश होंगे। फ्रेंड, आप देख रहे हैं मूसा डर्मा क्लिनिक। आज हम आपको इस वीडियो में बेटनीलोन टैबलेट के बारे में बताने वाले हैं और इस टैबलेट का इंट्रोडक्शन तफसील से करवाने वाले हैं। बेटनीलोन टैबलेट किस किस इन्फेक्शन में, किस किस बीमारी में इस्तेमाल की जा सकती है। तो आइए हम बेटनीलोन कंपनी की बात करते हैं। बेटनीलोन टैबलेट GSK ग्लैक्सो समथिंग लाइन की ये प्रोडक्ट है। GSK का ये ब्रांड है। इसके फार्मूले की बात की जाए तो बीटामिथासोन इसका फार्मूला है, और अगर इसकी mg की बात की जाए तो 0.5 mg बीटामिथासोन BP इसका फार्मूला है। इसके प्राइस की बात की जाए तो ये टैबलेट ₹1 की गालिबन आपको पड़ती है। आइए हम आपको इसका पहला बेनिफिट बताते हैं। फ्रेंड, आपको अगर ज़ुकाम है जिसकी वजह से आपके नाक में ख़ारिश होती है, आपका नाक बंद होता है या अमूमन तौर पर बंद रहता है, और आप अपने दिमाग को अमूमन तौर पर वज़नी फ़ील करते हैं, जिसके साथ आपको छींकों का प्रॉब्लम है, नोज़ से पानी बहता है, आइज़ से पानी बहता है, आइज़ में ख़ारिश होती है, नोज़ में ख़ारिश होती है, तो आप इस टैबलेट को 3 टाइम मुसलसल बिना नागा 5 दिन इस्तेमाल करें। 5 दिन इस्तेमाल करने के बाद आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अब हम आपको बेटनीलोन टैबलेट का दूसरा बेनिफिट बताने वाले हैं। ऐसे फ्रेंड जिन्हें एंटी फंगल, एंटी एलर्जिक प्रॉब्लम रहता है और वो साल इस प्रॉब्लम से बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं, बहुत सारी मेडिकेशन करने के बाद उनका ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा, वो बेटनीलोन टैबलेट के इस्तेमाल को यकीनी बनाएं और अपने इस प्रॉब्लम को 100% सॉल्व करें। आपको बॉडी पर खुश्क ख़ारिश फील होती है तो आप बेटनीलोन टैबलेट का इस्तेमाल करें और अपने इस प्रॉब्लम को सॉल्व करें। बेटनीलोन टैबलेट को इस्तेमाल करने का तरीका 2 टैबलेट सुबह, 2 टैबलेट दोपहर, 2 टैबलेट शाम, तीनों टाइम खाना खाने के बाद बेटनीलोन टैबलेट को इस्तेमाल करें। यही अमल 1 हफ़्ता जारी रखें और अपने इस एंटी एलर्जिक प्रॉब्लम से अपने आप को छुटकारा हासिल करवाएं। बेटनीलोन टैबलेट आपको किसी भी फार्मेसी, किसी भी मेडिकल स्टोर से बआसानी मिल जाएगी। आप बेटनीलोन टैबलेट के इस्तेमाल को यकीनी बनाएं और अपने तमाम तर इन्फेक्शन को ख़त्म करें। हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी, वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफ़िज़।